अस्सलाम वालेकुम। जिम से आने के बाद मैं वही जो अपनी रूटीन है मील वगैरह वो खाने के बाद नहा के चेंज करके आज काम पे नहीं जाना था तो मैं सो गया। सो के अभी उठा हूँ। अभी नहीं उठा, तकरीबन हो गया टाइम। नमाज़ वगैरह पढ़ के सहर की दोबारा से ना ऐसे पसलेटियाँ मार रहा हूँ। आज एनर्जी नहीं आ रही, मतलब सुबह से ही नहीं आ रही एनर्जी यार। भाई तो वे आज जो है ना शादी पे जाना है, आज के दिन की शादी है, तो देखते हैं कैसा ब्लॉग बनता है। वालेकुम। बहरिया में बहुत ज़्यादा और बहुत तेज़ वो दिखाते हैं। मुस्तफ़ा अभी बारिश एंजॉय कर रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अब देखते हैं शादी पे जा सकते हैं कि नहीं। हम बहरिया से तो निकल जाएंगे, लेकिन शहर का क्या हाल होता है उसका पता नहीं। खूबसूरत है, लेकिन माशाल्लाह बड़ी ठंडी आवाज़ चल रही है, बहुत मज़ा आ रहा है। बारिश जो है ना जोरों शोरों से हो रही है। अस्सलामुअलैकुम भाई, कज़न की शादी के लिए रेडी हो रहा हूँ और बताइएगा भाई कैसा लग रहा हूँ। जब मैं रेडी हो चुका हूँ, ये फाइनल लुक है। चप्पल को हटा के, चप्पल बाहर जाके, जूती जो है मेरे बाहर जाके पहनने। बताइएगा हाउस द लुक, हाउस योर बॉय लुकिंग। ठीक है, बाल बाल ठीक है, डन हो गया। अस्सलाम वालेकुम भाई। मेहंदी की तरह बारात पे भी हम लोग आए तकरीबन 3 साढ़े 3 बजे और आते साथ ही सो गए। तो कल का ब्लॉग, कल मैं वैसे आपको समझ बताता हूँ कि कल जो शादी थी ना वो माशाल्लाह बहुत अच्छी थी। माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छी थी और सेपरेट इवेंट था, को नहीं था, तो ज़्यादा कोई क्लिप्स नहीं है। मतलब एक तो मैंने एक्चुअली नया नया तो शाइनेस थी, तो मैंने अपना खुद खुद कुछ भी नहीं बनाया। मैंने अपनी आप ही को बोला कि आप इधर आप थोड़ा सा ना वो शॉर्ट्स ले लेना। तो उनको तो बिल्कुल भी मतलब इस चीज़ के बारे में कुछ नहीं पता। तो उन्होंने जो शॉर्ट्स लिए हैं वो ही हैं, मतलब कोई ऐसा कोई मैंने वो नहीं लिया शॉर्ट्स वगैरह। तो कल का इवेंट बहुत अच्छा था माशाल्लाह। मेरी जो कज़न है वो अल्लाह उसे खुशियों में रखे, आमीन। उसका उसकी नई लाइफ स्टार्ट हो रही है, अल्लाह ताला उसे अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे।
अल्लाह हाफ़िज़।